आज मैंने सीख लिया है एक वेल्डिंग मशीन को यूज़ करना, और ये मेहनत मैं इसलिए कर रहा हूँ बिकॉज ये सेकंड पार्ट है ऑफ माई गो कार्ट बिल्डिंग। इस गो कार्ट बिल्डिंग में हम बहुत सारे कंपोनेंट्स को यूज़ कर रहे हैं एंड उसमें बहुत ही ज़्यादा मेटल यूज़ होने वाला है एंड हमको उसको तोड़ना एंड जोड़ना ज़रूर से पड़ेगा, एंड दैट्स वाई आई नीड अ वेल्डिंग मशीन। सो मैंने मंगा लिया है IBEL का M200-105 वेल्डिंग मशीन। ये एक फ्लक्स वेल्डिंग मशीन है और इसमें एक फ्लक्स कोर भी यूज़ होता है। आप दूसरी नॉर्मल वेल्डिंग इससे कर सकते हैं। सो इसका यूसेज बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अभी तक की यूसेज में मेरे को बहुत ज़्यादा आसानी हुई है इसमें। सो लेट्स से अगर आपको चाहिए एक वेल्डिंग मशीन पर्सनल यूज़ के लिए, मैं अपने लिए यूज़ कर रहा हूँ फॉर मेकिंग अ गो कार्ट। अगर आप अपने घर में इसको नॉर्मल यूसेज के लिए, कुछ जोड़ने के लिए यूज़ करना चाहते हैं, देन डेफिनेटली गो फॉर दिस वेल्डिंग मशीन। दिस इज़ अ रियली गुड परचेज। इसका रेट करीब करीब आपको 12,000 रुपये पड़ेगा फ्रॉम Amazon। Stay tuned for go kart related update videos. Thank you.